कई लोग मुझसे रब्ता करके कहते हैं कि अली ब्लॉक में या किसी भी पेशेंट के अंदर कोई वीआईपी चीज़ दिखाएं, कोई बहुत ही एलिगेंट चीज़ दिखाएं जो सिंपल भी हो, एलिगेंट भी हो। ये रोड 13 पे है अली ब्लॉक के अंदर, 125 यार्ड की कटिंग है इसमें, और इसमें काफ़ी चीज़ें अपग्रेड हुई हुई हैं। फिनिशिंग बहुत प्यारी है, वुडवर्क बहुत प्यारा है, अच्छा हाई क्लास काम हुआ हुआ है। विसिलिटी वाइज बहुत ज़बरदस्त लोकेशन है, ये इजी एक्सेस है जिना एवेन्यू के लिए सामने। और अगर हमारे पीछे की तरफ जाएं तो अली ब्लॉक की मस्जिद है, पार्क है। तो बेसिकली जो है ये घर मुझे बहुत पसंद आया, देखने के बाद मैंने विज़िट किया इसको। अब आपको भी टूर कराता हूँ, आए आप लोग देखें कि कितना अच्छा घर बनाया गया है। इसमें एलेक्सा का सिस्टम लगा हुआ है, फुली ऑटोमेटेड है, ये लाइटिंग सिस्टम जो है कम्प्लीटली ऑटोमेटेड है इसका। तो इसके अंदर जो है ना सारे लवाजमात मिलते हैं आपको, जदीद सारे लवाजमात हैं, अपग्रेड। और इसके अलावा फिर जो है जो इसकी लुक है वो भी एक मॉडर्न स्टाइलिश लुक है इसकी, सिंपल बट एलिगेंट।
ठीक है जी, तो आप लोगों ने देखा कि कितना एलिगेंट घर था ये, जो मैंने आपको टूर कराया पूरा अंदर का। उसमें कितनी अच्छी फिनिशिंग थी, वुडवर्क देखा आपने कितना प्यारा था, पॉलिश वर्क बहुत प्यारा था, किचन का एक यूनिक लुक था, बंद भी था और ओपन भी था। उसके अंदर जो ग्लास था फ्रंट पे, उससे आपको जो है ना ईजी एक्सेस मिलता था देखने के लिए, और एक सेपरेशन भी, प्राइवेसी भी थी। और बाकी घर के अंदर जो रूम साइज थे अच्छे थे, और जो लाइटिंग थी वो बड़ी प्यारी थी, बड़ी सॉफ्ट लाइटिंग दी हुई है उन्होंने, तो उससे घर का जो लुक है वो बहुत प्यारा आता है। तो आई एम श्योर आपको पसंद आया होगा। और अगर आपने कोई घर बनवाना हो इस लेवल क्वालिटी का या इससे बेहतर बनवाना हो, तो हमारे पास बहुत अच्छे जो है बिल्डर्स अवेलेबल हैं, जो आपको बहुत बेहतरीन किस्म का जो है ना रिजल्ट दे सकते हैं घर के अंदर। अगर आप आएँ और हमसे मुलाकात करें तो इंशाल्लाह आपकी मुलाकात भी करवाएंगे उनसे, और आपका कस्टमाइज्ड ड्रीम हाउस बनवा के देंगे आपको, जो आपको बेहतरीन रिजल्ट देगा। तो बस राब्ते में रहें और आएँ तो मुलाकात कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।